एक आवारा काला सांड बाजार में घुस आता है और दुकानों में तोड़ फोड़ करने लगता है। चारों ओर अफरा तफरी मच जाती है और लोग चीखते हुए इधर उधर भागने लगते हैं। तभी सामने से एक शांत लेकिन बेहद शक्तिशाली व्हाइट सांड आ जाता है। फिर दोनों सांड आमने सामने भिड़ जाते हैं और दोनों के बीच में भयंकर लड़ाई होने लगती है। अंत में व्हाइट सांड काले सांड को हरा देता है और फिर वह गुस्सा हो जाता है क्योंकि किसी ने उसके लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।